मूवीज में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं। पार्ट 2। नंबर 1, मूवीज में जो आपने बारिश गिरने की आवाज सुनी हुई होती है उसे देखो कुछ ऐसे एक प्लास्टिक की थैली को मरोड़ कर बनाई जाती है। नंबर 2, और मूवीज में जो आपने प्लेन उड़ने की आवाज सुनी हुई होती है वो कुछ ऐसे साइकिल के टायर पर एक कार्डबोर्ड को रगड़ कर बनाई जाती है। नंबर 3, और देखो मछलियों के तैरने वाले साउंड इफेक्ट के लिए इसकी आवाज कुछ ऐसे बनाई जाती है। नंबर 4, और मूवीज में जब आप गैस टॉर्च के जलने की आवाज सुनते हो देखो उसे ऐसे एक पाइप में फूंक मारकर बनाई जाती है।